टेलबोन पेन की समस्या जिसको कॉक्सीडाइना कहा जाता है, इस समस्या के लिए काफ़ी वीडियो वायरल हो रहे हैं जहां पर कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट के द्वारा इस पेन को ख़त्म किया जा रहा है। लेकिन सिर्फ एडजस्टमेंट से कुछ नहीं होता जब तक आपकी सैक्रम की, आपकी टेलबोन की जो लिगामेंट है वो मजबूत नहीं होते। आज के इस वीडियो में एक सिंगल एक्सरसाइज मैं आपको बता रहा हूँ जिसके थ्रू आप अपने इस कॉक्सीडाइना टेलबोन पेन को घर रहकर ठीक कर पाएंगे। इस एक्सरसाइज को करने के लिए आपको उल्टा लेटना है और अपने एड़ियों के बीच में एक पिलो को, तकिए को रख लेना है। फिर एड़ी की ताकत से आपको पिलो को अंदर की तरफ दबाना है। ऐसा करने से आपके जो टेलबोन के लिगामेंट है वो स्ट्रॉन्ग होते हैं।